अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों। आज मेरे दोस्त ने शिकार किया हुआ है, इससे पूछते हैं कि किस तरह प्रोग्राम बना है इसका। अली सुनाओ भाई। बस यार सवेरे निकला हूँ घर से। हाँ, और माशाल्लाह ये 5 हंट किए हैं। 5 लगे इंशाल्लाह अभी तो टाइम काफ़ी है। स्टर्लिंग कितने बैठे थे यहाँ पे? यार थे तो बहुत ज़्यादा, लेकिन बस थोड़ी रेंज का मसला था मेरे ख्याल से। अच्छा, और इंशाल्लाह अभी टाइम ज़्यादा है, देखते हैं क्या होता है आगे। चलो ठीक है इंशाल्लाह।